औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू अरशद किचन में और शेफ़ अरशद। तो आज हम बनाएंगे निमका। कराची की बड़ी मशहूर ड्रिंक है। तो बर्फ़ को क्रश कर लेना है और उनको गिलासों में डाल लेना है, क्रश बर्फ़। बाकी इसमें लेमन, ब्लैक पेपर, ब्लैक सॉल्ट जो है वो इस्तेमाल होगा। बड़े गिलास में हाफ़ लेमन डाल दें। अगर छोटा है तो 3 गिलासों में एक पूरा लेमन जो है वो डाल दें। इस तरह लेमन का जूस जो है हम 3 गिलासों में एक पूरा लेमन जो है वो डाल देंगे। अब ब्लैक पेपर हस्ब ज़रूरत, टेस्ट के हिसाब से तकरीबन एक पिंच जो होती है ना वो आपने डालनी है ब्लैक पेपर। सॉल्ट जो है छोटे गिलास में टीस्पून का चौथा हिस्सा और बड़े गिलास में हाफ़ टी स्पून डालना है, हाफ़ टी स्पून बड़े गिलास में। और इसके बाद जो है हम 7 अप जो है वो डाल देंगे। घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाले बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस तरह बना लें, मेहमानों के लिए बनाएं, घर में बनाएं। बहुत बेहतरीन ड्रिंक्स है, तो ज़रूर ट्राई करें। बहुत आसान और इजी रेसिपी। आप स्प्राइट भी यूज़ कर सकते हैं। ड्रिंक हमारी तैयार हो चुकी है।